Good morning, students. I am Ashutosh, and you are welcome to my online English classes. बच्चों, आज है 18 जुलाई और LSRW ऑफ इंग्लिश का पार्ट 24 साउंड ऑफ ALE, साउंड ऑफ ALE जिसका कि उच्चारण होता है एल। ये देखें आप, एल ये उच्चारण होता है। तो चलिए एल से जुड़े हुए कुछ शब्द जानते हैं, राइमिंग वर्ड्स और उनके मीनिंग। चलिए इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। ये देखें DALE, ये DALE इसको पढ़ेंगे डेल, डेल, डेल। डेल मीन्स वैली, वैली मीन्स घाटी। दो पहाड़ों के बीच जो लोअर एरिया है, जो नीचा वाला हिस्सा है, क्षेत्र है, उसको डेल बोलते हैं, है ना। स्कॉटलैंड के क्षेत्र में जो पहाड़ हैं, पहाड़ियां हैं, उनके जो बीच का हिस्सा है दो पहाड़ियों के बीच में, उसको डेल नाम दिया गया है। और वो वैली ही होती है, घाटी ही होती है ना। और उस हिस्से में पानी भी होता है, इसलिए उसको हिंदी में तराई भी बोलते हैं। तराई, तर मतलब पानी होता है ना। तो ये हो गया डेल। आगे जानते हैं हेल, HALE, हेल। हेल मतलब स्वस्थ, हेल मीन्स स्वस्थ। आगे है MALE, इसको बोलेंगे मेल। मेल मतलब पुरुष, हाँ। मेल एंड फीमेल, मेल मीन्स पुल्लिंग, फीमेल मीन्स स्त्रीलिंग। आगे है नाइटिंगेल, नाइटिंगेल। आप सब में देख रहे होंगे एक ही मात्रा, ह में एक ही मात्रा, ड में एक ही मात्रा, म में एक ही मात्रा, ग में एक ही मात्रा। नाइटिंगेल, नाइटिंगेल मीन्स बुलबुल। गाना आपने सुना होगा, नाच मेरे बुलबुल की पैसा मिलेगा, कहाँ कदरदान हमें ऐसा मिलेगा। सुना है ना। तो ये वही बुलबुल है। आपने एक कहानी भी सुनी होगी कि एक बुलबुल थे, जंगल में रहते थे। किसी ने उसकी आवाज़ सुनी, बहुत अच्छी मीठी, तो राजा ने उसे बुलवा भेजा। रोज़ सुनता था उसकी आवाज़, लेकिन उसको पिंजरे में बंद कर दिया था। लेकिन वह दुखी हो गया, वह आवाज़ नहीं निकाल पाने लगा, है ना। इस तरह की वो कहानी है। आगे है PALE, इसका उच्चारण होगा पेल, ठीक है। इसका उच्चारण क्या होगा? PALE का पेल। पेल मीन्स पीला, येलो मीन्स पीला होता है, आपने सुना होगा। तो पेल मीन्स भी पीला होता है। आगे है TALE, इसको पढ़ेंगे टेल। टेल, हाँ, टेल मतलब होता है कहानी। टेल मीन्स कहानी, जो स्टोरी होती है ना, उसको टेल भी बोलते हैं। आगे है SALE, इसका उच्चारण होगा सेल। आपने सुना होगा वहाँ होलसेल दाम में सामान मिल रहा है, तो सेल, सेल मीन्स होता है बिक्री, बिक्री। ओके। आगे है फीमेल। क्या है? फीमेल। मेल का उल्टा, मेल का जो ऑपोजिट है, विपरीत है, वो फीमेल होता है, मतलब महिला या स्त्रीलिंग। आगे है, इसको पढ़ते हैं स्केल, SCALE। देखें, क में एक आर, म में एक आर, स में एक आर, ट में एक आर। स्केल वो जो इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में होता है, जिससे ना हम लोग मापते हैं 1 इंच, 2 इंच, सेंटीमीटर, उसको बोलते हैं हम लोग स्केल। और एक दांतों की भी स्केलिंग होती है, डॉक्टर लोग करते हैं, वो एक स्केलिंग होती है। आगे है
INHALE, इसको पढ़ेंगे इनहेल। इनहेल, इनहेल मीन्स सांस लेना। देखिए सांस लेने में दो तरह की चीजें होती हैं, एक अंदर श्वास लेना, एक बाहर श्वास छोड़ना। ठीक है, तो अंदर सांस लेने को बोलते हैं इनहेल। जब आप योगाभ्यास करते हैं तो कुछ जो आसन होते हैं, कुछ व्यायाम, उसमें अंदर सांस लिया जाता है और कुछ में बाहर सांस लिया जाता है ना। तो इनहेल मतलब अंदर की तरफ सांस लेना। और एक्सहेल, यहाँ मैं लिख दूँ एक्सहेल, EXHALE, एक्स मीन्स बाहर। ठीक है, तो इसको हो जाएगा एक्सहेल, मतलब बाहर सांस फेंकना नाक से। ओके, तो बच्चों मुझे लगता है आप उच्चारण समझ गए होंगे कि लास्ट में या कहीं ALE रहने पर उसका साउंड जो है वो एल की तरफ आएगा। और ये थे उसके मीनिंग। तो स्टूडेंट्स आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली कक्षा की अगली वीडियो में कुछ नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।